भोलू शेर जंगल में घूम रहा था। रास्ते में उसे एक गाय का बच्चा दिखता है। वह बहुत रो रहा था। यह देखकर भोलू उसकी मदद करने के लिए उसके पास जाता है तो देखता है वहां एक गाय मरी पड़ी थी। यह गाय इस बच्चे की माँ थी। तब भोलू पूछता है, क्या हुआ गाय बहन, क्यों रो रही हो? क्या हुआ गाय बहन, क्यों रो रही हो? तब वह गाय का बच्चा रोते हुए भोलू को बोलता है, मेरी माँ मुझे छोड़कर चली गई। मेरी माँ को एक बाघ ने मार डाला। अब मैं बिल्कुल अकेली हो गई हूँ। नहीं बहन, रो नहीं, तुम मेरे साथ चलो। मेरे पिताजी बहुत अच्छे हैं, वो तुम्हारा बहुत ख्याल रखेंगे और तुम मेरे साथ ही रहना। हम साथ रहेंगे, खेलेंगे, बड़ा मजा आएगा। भोलू शेर की ये बातें सुनकर गाय को बहुत अच्छा लग रहा था। वह उसके साथ गुफा पर आ जाती है। ये मेरी बहन बनकर हमारे साथ रहेगी। इसकी माँ इसे छोड़कर इस दुनिया से चल बसी। भोलू अपने पिता को सारी बात बताता है। बब्बर शेर यह सब सुनकर बड़ा दुखी होता है और उसे एक बेटी की तरह पालता है और उसे रानी नाम देता है। अब तीनों साथ रहने लगते हैं। इसी तरह बहुत दिन बीत गए थे। बब्बर शेर भी बूढ़ा हो गया था। भोलू और रानी गाय अब बड़े हो गए थे। बब्बर शेर सभा आयोजन करता है और सारे जानवरों के सामने ये ऐलान करता है, देखो सभी साथियों, मैं अब बूढ़ा हो चला हूँ। ना जाने कब मेरे प्राण निकल जाएं। मैं आप सभी को ये बताना चाहता हूँ, मेरे मरने के बाद जंगल का राजा मेरा बेटा भोलू शेर होगा और जंगल का आधा हिस्सा मेरी बेटी रानी गाय का है। जितना हक मेरे बेटे भोलू का इस जंगल पर होगा, उतना ही रानी गाय का भी होगा। दोनों का हिस्सा बराबर है और रानी बेटा, तुम भी हमेशा भोलू के साथ ही रहना। सारे जानवर और भोलू रानी भी इस बात को स्वीकार कर लेते हैं। अगले दिन बब्बर शेर की तबीयत अचानक खराब हो जाती है और थोड़ी ही देर में बब्बर शेर की मृत्यु हो जाती है। यह देखकर भोलू बहुत दुखी होता है। अगले दिन भोलू गुफा पर बिल्कुल अकेला था। वो बहुत दुखी मन से अपने पिता को याद कर रहा था। तभी रानी गाय एक बाघ के साथ गुफा की तरफ आ रही थी। दोनों को साथ आता देख भोलू शेर चौंक जाता है और सोचने लगता है, अरे ये क्या, ये रानी बहन इस बाघ को अपने साथ यहाँ क्यों ला रही है? ये तो इसकी माँ का कातिल है। इस बाघ ने ही तो इसकी माँ को मारा था। तब रानी गाय और बाघ उसके पास आते हैं। तब रानी गाय भोलू से कहती है, अरे भोलू शेर, चलो यहाँ से, अब यहाँ तुम्हारा कोई काम नहीं। ये जंगल अब मेरा है। बब्बर शेर ने सबके सामने इस जंगल को मेरा कहा था। ये क्या कह रही हो बहन, ये सब हमारा ही तो है। पिताजी ने तुम्हें हमेशा मेरा साथ देने की बात कही थी और ये बाघ, ये तो तुम्हारा दुश्मन है। इसे यहाँ क्यों लाई हो बहन? ये मेरा दुश्मन नहीं, मेरे दुश्मन तुम हो। मेरे जंगल पर राज कर रहे हो। ये बाघ मेरा सच्चा दोस्त है। बेचारा भोलू भैया।